के इंजन का साउंड सुनो आप लोग, कितना ज़्यादा इंजन साउंड कर रहा है। चलो ये चेक करते हैं क्यों कर रहा है। तो यहाँ पे टाइमिंग चैन देखते हैं, लूज है क्या, बहुत ज़्यादा लूज है। इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट को बाहर निकालते हैं। ये मैग्नेट बाहर निकल गया। अब इसकी जो कॉइल प्लेट है, कॉइल प्लेट को बाहर निकाल लेते हैं। अब इंजन का साउंड सुनो। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी बाइक व्लॉग। तो आज मेरे पास हीरो होंडा की स्प्लेंडर प्लस बाइक है और इस बाइक में इंजन की साउंड से लेके प्रॉब्लम है। इंजन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, घड़घड़ घड़घड़ इंजन से आवाज़ बहुत ज़्यादा साउंड आ रही। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को साउंड सुना देता हूँ। बाइक स्टार्ट करके न्यूट्रल कर लिया, बाइक में किक मारते हैं और इंजन स्टार्ट करते हैं। इंजन हमारा जैसे ही स्टार्ट हुआ, साउंड सुनो आप लोग, इतना ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो साउंड आप लोगों ने सुन लिया, कितना ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो चलो अब साउंड आ किस जगह से रहा है वो चीज़ चेक कर लेते हैं, वो देख लेते हैं कि साउंड आखिर आ कहाँ से रहा है। तो सबसे पहले तो हम खोल के चेक करेंगे इसकी जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन, क्योंकि रॉकर इतनी तेज़ आवाज़ कर ही नहीं सकते, ये टाइमिंग चैन की ही आवाज़ है। तो टाइमिंग चैन का जो कवर लगा होता है वो कवर खोल लेते हैं और टाइमिंग चैन को चेक करते हैं। तो ये कवर हमने खोला टाइमिंग कवर का, ये टाइमिंग चैन का जो कवर होता है उसका। अब ये हमारी टाइमिंग चैन लगी हुई है, इसे पहले चेक कर लेते हैं टाइमिंग चैन लूज कितनी है। एक स्क्रू ड्राइवर पतला लेते हैं और इस तरीके से चेक कर लेते हैं यहाँ से। अब यहाँ पे आप लोग ध्यान देना और गौर से समझना। ये मैंने टाइमिंग चैन को उठाया, ये देखो अब ये इतनी ज़्यादा लूज है तो आवाज़ करेगी, बहुत ज़्यादा लूज है। देखो कहाँ तक आ जा रही है, देखो स्क्रू ड्राइवर से उठा रहा हूँ, नीचे से तो एकदम ऊपर तक चली जाती है। तो इसकी जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन ही ख़राब हो गई है। तो टाइमिंग चैन इसकी चेंज करना पड़ेगा, ज़्यादा महंगी नहीं आती है। तो आप लोगों को आगे वीडियो में बताऊँगा कितने की टाइमिंग चैन आती है। पहले इसका मैग्नेट खोलते हैं, टाइमिंग चैन को बाहर निकालते हैं। तो चलो मैग्नेट को सबसे पहले बाहर निकाल लेते हैं, फिर जो हमारी कॉइल प्लेट है, कॉइल प्लेट को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये पुलर फंसाया। अब इसका जो बोल्ट है 14 नंबर का वो खोलते हैं। तो मैग्नेट फंसाने वाला क्रैचर है, इसे फंसे ही रहने देना। पहले इस पॉकेट के बोल्ट को लूज कर लेना, जैसे कि मैंने लूज कर लिया है, ये देखो लूज हो गया। अब इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट पुलर लगाते हैं। तो ये है मैग्नेट का पुलर, इसकी चूड़ी उल्टी है। जो हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस बाइक है उसके मैग्नेट के चूड़ी उल्टी होती हैं। तो इसे अगर हम उल्टा टाइट करेंगे पुलर को तो हमारा मैग्नेट जो है बाहर आ जाएगा। तो चलो इसे हम टाइट करते हैं और मैग्नेट को बाहर निकाल लेते हैं। इसमें चूड़ी उल्टी होती है, ये चीज़ याद रखना है। जिसमें सेल्फ नहीं है, जिसमें विदाउट सेल्फ वाली जो स्प्लेंडर है उसका मैग्नेट का चूड़ी जो है वो उल्टा होता है। तो पुलर उल्टा ही टाइट करना पड़ता है जब भी हमारा मैग्नेट बाहर निकलता है। मैग्नेट तो बाहर हो गया, अब कॉइल प्लेट को बाहर निकाल लेते हैं। प्रॉपर बीट से मैं दोनों स्क्रू कॉइल प्लेट के खोल रहा हूँ ताकि स्क्रू स्लिप ना हो और आराम से खुल जाए। तो बीट मेरे पास है, बीट से ही मैं ये स्क्रू खोलते हूँ क्योंकि ये आराम से बीट से खुल जाते हैं स्क्रू, और स्क्रू ड्राइवर से खोलेंगे तो नहीं खुलते हैं। तो अभी देखो मैंने बीट का यूज किया, स्क्रू लूज हो गए। अब मैं स्क्रू ड्राइवर से दोनों स्क्रू को खोल लूँगा और कॉइल प्लेट को आराम से बाहर निकाल लूँगा। कॉइल प्लेट जो है बाहर हो चुकी है। तो चलो टाइमिंग चैन देखते हैं लूज है या नहीं। तो यहाँ पे भी लूज दिखा रही है, ऊपर साइड में लूज नहीं रहेगी, नीचे साइड में दिखा रही लूज है। ये देखो टाइमिंग चैन लूज है इसकी, और यहाँ से तो बहुत ज़्यादा लूज बता रही है। ये देखो यही चीज़ आवाज़ कर रहा था, जो इंजन का साउंड आ रही थी शुरुआत में मैंने आप लोगों को सुनाया था, वो आवाज़ इसी की थी। अब इसकी टाइमिंग चैन हमको बाहर निकालना है। तो दो स्क्रू जो हैं इस पॉकेट वाले वो खोल लेते हैं, 8 नंबर के बोल्ट होते हैं, वो खोल के इस पॉकेट को बाहर निकालते हैं। फिर इसकी जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन को बाहर निकाल लेते हैं। स्क्रू ये देखो ये खुल गए हैं दोनों। अब पतला वाला स्क्रू ड्राइवर लेना है और टाइमिंग चैन और इस पॉकेट ये दोनों को अलग कर लेना है कुछ इस तरीके से। ये इस पॉकेट निकल जाएगी, ये निकल गई इस पॉकेट को साइड में रखते हैं। अब जो रोलर दो हैं वो निकाल लेते हैं। तो रोलर और इस पॉकेट निकाल लेते हैं। ये रोलर लगा हुआ है जो छोटा सा, इसे निकालना है। और एक ब्लॉक में रोलर होता है, ये वाला बोल्ट से ये वाला बोल्ट खोलोगे
तो जो रॉकर है रॉकर बाहर आ जाएगा। तो ये वाला रॉकर खोलने के लिए हमको 10 नंबर का बोल्ट ब्लॉक में लगा होता है, उसे खोलना पड़ता है, तभी रॉकर और टाइमिंग चैन दोनों बाहर निकलेंगे। ये रोलर छोटा वाला बिल्कुल सही है, कटा भी नहीं है कहीं से। अब हम टाइमिंग चैन को धीरे धीरे जो है पीछे की तरफ लेंगे तो रोलर साथ में आ जाएगा। रोलर को इधर से ही निकालना है। ये देखो जैसे मैं निकाल के दिखा रहा हूँ, इधर से ही निकालना है रोलर को, कुछ इस तरीके से निकल जाता है। इसे पकड़ के थोड़ा सा रखेंगे। चलो पुश रॉड को खोल लेते हैं, क्योंकि पुश रॉड दब नहीं रहा है। तो पुश रॉड का बोल्ट यहाँ पे 14 नंबर का लगा होता है, इसे खोल के और इसकी जो स्प्रिंग है वो निकल जाएगी, तो पुश रॉड नीचे आ जाएगा। टाइमिंग चैन और रोलर दोनों आराम से निकल जाएंगे। स्प्रिंग बोल्ट खुल गया। अब रोलर जो है रोलर निकाल लेते हैं। तो टाइमिंग चैन ये मैंने खींचा और इसे मैं ऊपर कर लेता हूँ थोड़ा सा, और यहाँ पे जब हमको रोलर निकालना है तो यहाँ पे एक स्क्रू ड्राइवर लगेगा। ये स्क्रू ड्राइवर से इसे खींचना पड़ता है, ये रोलर जाम होता है नहीं निकलता है। तो इसे फंसा के स्क्रू ड्राइवर में बीच में और इस रोलर को निकाल लेंगे। निकल जाता है, ऐसा नहीं है। ये देखो ये निकल गया। अब ये रोलर में कहीं से भी कमी नहीं, ये रोलर वही चलेगा। ये टाइमिंग चैन इसे चेंज करना पड़ेगा, बस यही चेंज करना पड़ेगा। तो चलो नई टाइमिंग चैन लेते हैं और चेंज करते हैं। तो नई टाइमिंग चैन ये रही, हीरो की ओरिजिनल है टाइमिंग चैन, ये देखो ओरिजिनल। और इसकी प्राइस की बात करें तो प्राइस यहाँ पे लिखी हुई है, प्राइस है 135 रुपये प्राइस है। केम चैन यहाँ पे लिखी हुई है, ये देखो केम चैन 135 2022 की है, 9/2022। अब इसे फाड़ते हैं और टाइमिंग चैन को निकाल लेते हैं बाहर, और फिर आप लोगों को बताते हैं इसकी टाइमिंग कैसे मिलाना है और टाइमिंग मिलाना क्यों जरूरी है। क्योंकि मेरे पास कमेंट से आ रहे थे कि सर टाइमिंग मिलाना जरूरी क्यों होता है, ये मैं आगे इस वीडियो में बात करूँगा इस पर। पहले हम इसकी टाइमिंग चैन को निकालते हैं बाहर और टाइमिंग चैन को फिटिंग करते हैं। टाइमिंग कैसे रखना है वो बताते हैं। हेड के पास से मैंने तार लोहे की डाली हुई है, उस तार से मैं टाइमिंग चैन को खींच लूंगा, टाइमिंग चैन ऊपर की तरफ आ जाएगी। टाइमिंग चैन ऊपर की तरफ ये देखो आ गई है यहाँ तक। अब इसका जो बड़ा वाला रोलर है, पहले रोलर ये वाला रोलर लगा लेते हैं पहले, ये बड़ा वाला जो ब्लॉक में लगता है। इसका जो बोल्ट है, बोल्ट डाल के चेक कर लेना, इसमें बोल्ट फ्री रहना चाहिए। तो ये बिल्कुल सही है, ये पुराना ही रोलर है, नया रोलर मैं इसमें नहीं यूज कर रहा हूँ ना लगा रहा हूँ। पुराना वाला ही रोलर बिल्कुल बढ़िया है, तो उसे ही लगा देंगे। बाकी ये बोल्ट को चेक कर लेना, ये देखो फ्री दोनों तरफ रहना चाहिए, ये फ्री है। अब लगा दो, इसे जाम है तो इसे चेंज कर देना। इसे ब्लॉक में लगा के और इसे टाइट करते हैं। जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन को बिठा लेते हैं। तो ऑयल पंप वाली गरारी में और क्रैंक की गरारी में ये बैठा लिया। अब इसका जो छोटा वाला रोलर है, ये पुश रॉड वाला रोलर है, ये भी बिल्कुल बढ़िया है। ये देखो ये भी कटा वटा कहीं से नहीं है, गरारी बिल्कुल सही है इसकी। इसे यहाँ पे लगा देंगे, ये हो गया फिर ये। चलो ये सारा कुछ बैठ गया यहाँ पे। अब इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट से टी मिला लेते हैं, टाइमिंग मिला लेते हैं क्रैंक वाली, और उसके बाद इस पॉकेट लगा के टाइमिंग मिला देंगे। ये वाला बोल्ट अभी लूज ही है, इसे मैं बाद में टाइट कर दूंगा। बड़ा वाला रोलर जो मैं लगाया था ब्लॉक में, मैग्नेट ये रहा, तो मैग्नेट की टी पहले मिलाते हैं, यहाँ पे रखना है और इसे घुमा के देख लेना टी जिस जगह पे, यहाँ पे एक खांचा है और खांचे के सामने रखना है टी लिखा हुआ मैग्नेट पे। इसकी इस पॉकेट लगा के और फिर आप लोगों को टी दिखाते हैं, कैसे मैंने मैचिंग किया वो बताते हैं। ये वाला डॉट बाहर की तरफ रख के इस पॉकेट लगाना है। तो हमारी टाइमिंग मिल चुकी है। अब टाइमिंग आप लोग समझ लो, यहाँ पे टी मैग्नेट की और चेम्बर का डॉट इस जगह पे है। ये टी ये डॉट पे रखना है, इस तरीके से क्रैंक की मिलाना है, और उसके बाद यहाँ पे जो इस पॉकेट के, ये डॉट इस पॉकेट का और ये डॉट हेड में है, तो इसके सामने रख देना है। बस हमारी टाइमिंग मिल गई है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ टाइमिंग मिलानी जरूरी क्यों है। टाइमिंग ना मिलाए तो क्या होगा, अगर हम टाइमिंग मिला के नहीं बांधेंगे तो हमारी बाइक स्टार्ट ही नहीं होगी, ऐसा सीन होता है। और अगर बाई चांस बाइक स्टार्ट भी हो गई तो जो वाल हैं हेड में लगे होते हैं वो वाल खराब हो जाएंगे, बैंड हो जाएंगे, पिस्टन टूट सकता है। इस वजह से टाइमिंग मिलाना बहुत ज़रूरी है इंजन की।
इंजन की टाइमिंग नहीं मिलाएंगे तो ये सब प्रॉब्लम फेस करना पड़ जाएगा और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी और उससे ज़्यादा पैसा भी खर्चा हो जाएगा। क्योंकि देखो वाल टूटेगा तो 350-400 के वाल ही हो जाते हैं, फिर उसकी वाल सील ग्राइंडिंग सारा कुछ कराना पड़ता है। तो टाइमिंग मिलाना बहुत ही ज़रूरी है। इंजन की टाइमिंग नहीं मिलाएंगे तो बाइक स्टार्ट ही नहीं होगी, बैक फायर करेगी, बैक फायर भी करेगी किक मारेंगे तो, और ये स्टार्ट भी नहीं होगी। और स्टार्ट मालूम पड़ा आपने ज़्यादा किक मार दिया, जैसे कि 10-15 किक मार दोगे तो जो वाल हैं वाल बैंड हो जाएंगे। तो ये सब होता है, टाइमिंग मिलाना ज़रूरी है। और मेरे पास जो कमेंट्स आ रहे थे टाइमिंग मिलाना ज़रूरी क्यों होता है इंजन की, इस वीडियो में मैंने आप लोगों को ये चीज़ कंफर्म करा दिया कि टाइमिंग मिलाना क्यों ज़रूरी है। बाकी चलो, अब जो इसका पुश रॉड वगैरह मैंने लगा ली है, ये देखो प्रॉपर ये काम भी कर रहा है। और इस तरीके से चेक कर लेना पुश रॉड काम कर रहा है या नहीं। ये हमारा टाइमिंग टेंशनर होता है, यही चीज़ हमारी टाइमिंग चैन को टाइट रखता है। और जब ये इसकी टाइमिंग ख़त्म हो जाती है तब हमारी टाइमिंग चैन आवाज़ करने लगती है। अभी जो है टाइमिंग देखो, चैन देखो पूरी टाइट है, फुल तरीके से टाइट है। और यहाँ से भी दिखाऊं, ये देखो पेचकस से ये देखो फुल टाइट है। पहले वाली बहुत ज़्यादा लूज थी। अब मैं इसको कंप्लीट कर लेता हूँ, कॉइल प्लेट लगा देता हूँ, मैग्नेट लगा देता हूँ, ये कवर लगा देता हूँ, पूरी कंप्लीट करके इंजन का साउंड आप लोगों को सुनाता हूँ मैं। अभी मैंने इसका मैग्नेट, ये कवर, टाइमिंग का कवर और कॉइल प्लेट ये सारा कुछ लगा के टाइट कर दिया है। अब मुझे इसमें डालना है इंजन ऑयल। तो इंजन ऑयल कौन सा डालूं, चलो मैं कौन सा डाल रहा हूं आज आप लोगों को ये बताता हूं। तो इस साइड में आते हैं और जो मैं इसमें इंजन ऑयल डाल रहा हूं, देखो मैं इसमें इंजन ऑयल नया इस वजह से डाल रहा हूं क्योंकि ये बाइक हम लोग कर रहे हैं फुल सर्विस कर रहे हैं, इस वजह से इंजन ऑयल नया हम चेंज कर रहे हैं। टाइमिंग चैन की भी आवाज़ थी, वो भी चेंज हो चुकी है टाइमिंग चैन। अब मैं इसमें जो इंजन ऑयल डाल रहा हूँ वो है बॉश कंपनी का। बॉश का तो आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, बॉश का काफ़ी बढ़िया सामान भी आता है, ओरिजिनल होता है बॉश का स्पार्क प्लग आता है, स्विच वगैरह आते हैं, बहुत कुछ आता है बॉश का। बाकी ये 900 ml है, ये देखो 900 ml है, जो इस बाइक में पड़ेगा 900 ml ही इंजन में पड़ेगा। इसकी MRP की बात करें तो प्राइस लिस्ट इस जगह पे लिखी हुई है 395, 395 रुपये प्राइस है 900 ml की। बॉश का काफ़ी बढ़िया इंजन ऑयल होगा और ये 20W40 रहने वाला है। देखो सर्दी में जो है हम 10-30 डलवाते हैं, या मैं खुद डालता हूँ 10-30, और जब गर्मी आती गर्मी में 20-40 डालो, बहुत बढ़िया काम करेगा, इंजन हीट नहीं होगा। अभी इसमें देखो यहाँ पे जो है ये बॉश का जो इंजन ऑयल है, इसमें यहाँ पे कूपन लिखा हुआ है, कूपन इन साइड, मतलब कैप के अंदर जो है एक कूपन है। तो वो कूपन कितने का निकलता है, चलो ये दिखा देता हूँ। चलो मैं इसे निकालता हूँ कूपन को बाहर, और कूपन देखो आप लोग, ये निकला कूपन, और ये 20 रुपये, 20 रुपये का कूपन भी मुझे इसमें मिल गया ये इंजन ऑयल में। तो 20 रुपये तो मेरा ऐसे ही बच गया, और बाकी जो इंजन ऑयल का लगे वो तो अलग है। बाकी इंजन ऑयल ले रहे हो आप तो बॉश का है जो इंजन ऑयल काफ़ी बढ़िया आता है और ज़्यादा महंगा भी नहीं है, सस्ता इंजन ऑयल 350 रुपये का आप लोगों को मिल जाएगा। बाकी इसमें 20 का कूपन भी है अंदर, तो वो कूपन भी आप रिटर्न दे सकते हो। इंजन ऑयल डालते हैं, बाइक में किक मारते हैं, बाइक को स्टार्ट करते हैं और इसका जो साउंड है वो सुनाते हैं। और साउंड तो काफ़ी बढ़िया आ गया होगा, क्योंकि जो साउंड बहुत ज़्यादा देखा था आप लोगों ने, खड़खड़ खड़खड़ पूरा इंजन बज रहा था, ऐसा लग रहा था कि पूरा इंजन खोलना पड़ जाएगा, क्योंकि इंजन में बहुत ज़्यादा साउंड था। वो साउंड अब ख़त्म हो गया है, 100% ख़त्म हो चुका है। मैंने बाइक को अभी तक स्टार्ट नहीं किया है। अब मैं इंजन ऑयल डाल लेता हूँ और फिर बाइक को स्टार्ट करके साउंड सुना देता हूँ। बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं और आप लोगों को साउंड सुना देते हैं, मारते हैं किक। तो स्टार्ट तो हो गई है लेकिन साउंड आ रहा है, सुनो आप लोग गौर से सुनो, एक साउंड आ रहा है, अभी भी एक साउंड है। अब ये पता लगाते हैं इसमें जो साउंड एक आ रहा है वो किस चीज़ का साउंड है। वापस से स्टार्ट करते हैं, देखो स्टार्ट किया और साउंड देखो अब और तेज आ रहा होगा। अब यहाँ से आ रहा है, ये रोलर का जो बोल्ट है ये पूरा खुल गया, इसे मैंने टाइट नहीं किया था। जो साउंड है इसी का है। बाकी चलो उस साइड में चलते हैं और उस साइड में आप लोगों को दिखाते हैं। जो बड़ा वाला रोलर लगा था ब्लॉक में, वो वाला बोल्ट मैं टाइट करने को भूल गया था और मैंने बाइक को स्टार्ट कर दिया, तो उसी का साउंड आ रहा था। बाकी इसे हम टाइट कर देंगे तो साउंड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। अभी हमने इसे टाइट कर दिया है और थोड़ा सा रेस बढ़ा देता हूँ और फिर स्टार्ट करता हूँ, फिर सुनना साउंड एक नंबर हो गया होगा। स्टार्ट करते हैं, हो गया इतना काम। चलो किक मारते हैं और स्टार्ट कर लेते हैं। अभी ये बाइक स्टार्ट हो गया, अब साउंड सुनो।
हाई नहीं साउंड, ऐसा लगेगा कि बाइक स्टार्ट ही नहीं है। तो साउंड की प्रॉब्लम जो थी वो सॉल्व हो गई है। चलो मैं मैग्नेट साइड से एक बार चल के सुना देता हूँ साउंड। देखो साउंड नहीं, ये मैग्नेट का साउंड है जो आप लोगों को सुना रहा होगा। ये कवर लग जाएगा तो ये भी साउंड बंद हो जाएगा, बाकी इंजन में कोई भी ऐसा साउंड नहीं है। तो जिसमें साउंड की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई है। सिर्फ हमने इसमें टाइमिंग चेन डाला 135 रुपए की, बाकी इसका लेबर चार्ज जो है वो मिस्त्री अलग करेगा, मैं भी अलग करूंगा। तो ये वीडियो करते हैं एंड वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि इसी तरह की नई नई वीडियो मैं लाता रहूँ। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक और बेस्ट वीडियो के साथ।